हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज अजीतपाल सिंह फ्रॉम अपोलो अकैडमी संगरूर। तो बेटा कल आप जो गल की सी, कल आप कॉम्बीनेशन ऑफ रजिस्टर इन सीरीज एंड पैरेलल की गल की सी। तो वह मैं थोड़ा सब तो पहला जो सर्किट बनवाया सी वो ये सर्किट सी इस तरह का, ठीक है, जिदे एक जिस तीन रजिस्टेंस सी इस तरह नाल रेंज सी। कल मैं थोड़ा ये गल क्लीयर कर चुका सी भी आप किवें पता करना कि कोई सर्किट सीरीज़ दे विच उह च किहड़े रजिस्टर्स ने ते पैरेलल दे विच उहदे विच किहड़े रजिस्टर ने, उह तुसीं कल कर लिया सारा कुछ। कल मैं तुहानूं एक चीज़ होर कढ़नी सिखाती सी, टोटल करंट इन दा सर्किट, ठीक है। जिन्हां ने नहीं हजे तक भी नहीं समझ आई बेटा, वह कल वाला लैक्चर दुबारे देख लो, उहदा पहला वह देख लो दुबारे, ठीक है। फिर भी मैं एक बार रिव्यू दे दिंदा तुहानूं इहदे विच की सी बेटा। आपां इत्थों करंट बनाउणा शुरू कीता, इत्थे जाके करंट दो च डिवाइड हो गया। करंट डिवाइडिंग सर्किट किहड़ा हुंदा बेटा? पैरेलल हुंदा। तां इत्थे उह पैरेलल ने, मतलब इह दो पैरेलल ने। इन्हां दी इक्विवेलेंट रजिस्टेंस आपां कढ के जे इन्हां दी जगह ते एक रजिस्टर ला दईए तां गल सेम है, ठीक है बेटा, वो 15 ओहम आई, ठीक है बेटा। इहदी करके ना 1/20 + 1/60 करके 15 ओहम वाज द रिजल्ट ओवर देयर। चलो जी, उदू बाद की होया ते अगे आ नीचे सर्किट बनिया 20 + 15 = 35 ओहम, ठीक है जी। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਟਾ ਟੋਟਲ ਕਰੰਟ ਕੀ ਆ? ਵੋਲਟੇਜ ਮੈਂ ਕਿੰਨੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ? 70 ਵੋਲਟ। ਤਾਂ ਇਹ 'ਚੋਂ ਟੋਟਲ ਕਰੰਟ 2 ਐਂਪੀਅਰ ਨਿਕਲਿਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ NCERT ਤੋਂ ਅਵੱਬ ਹੈ, ਇਹ NCERT 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਹਾਂ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸ ਚਾਂਦ ਹੈ ਅਤੇ ਪ੍ਰਦੀਪ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਜ਼ਰੂਰ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵੀ ਕਹਿ ਦੂਗਾ, ਉਹ ਕਹਿ ਦੂ R1 'ਚੋਂ ਕਰੰਟ ਕੱਢੋ ਜਾਂ R1 ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਜਿਸਟਰ ਕੱਢੋ, ਵੋਲਟੇਜ ਕੱਢੋ। R2 ਵਿੱਚੋਂ ਕਰੰਟ ਕੱਢੋ ਜਾਂ R2 ਉੱਤੇ ਵੋਲਟੇਜ ਕੱਢੋ, R3 ਵਿੱਚੋਂ ਕਰੰਟ ਕੱਢੋ ਜਾਂ R3 ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੋਲਟੇਜ ਕੱਢੋ। ਹੁਣ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਆਂਸਰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਦਾ ਦਿਮਾਗ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਪਊਗਾ। ਉਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੁਬਾਰੇ ਯਾਦ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ? ਜਦੋਂ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀ 'ਚ ਨੇ, ਪੈਰਲਲ 'ਚ ਨੇ, ਉਦੋਂ ਵੋਲਟੇਜ ਸੇਮ ਰਹੂਗੀ, ਕਰੰਟ ਵੇਰੀ ਕਰੂਗਾ। ਜਦੋਂ ਰਜਿਸਟਰ ਸੀਰੀਜ਼ 'ਚ ਨੇ, ਉਦੋਂ ਕਰੰਟ ਸੇਮ ਰਹੂਗਾ, ਵੋਲਟੇਜ ਵੇਰੀ ਕਰੂਗੀ। ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਾਂ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਇਕੁਇਵਲੈਂਟ ਸਰਕਿਟ ਇਹ ਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬੇਟਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਦੋ ਸੀਰੀਜ਼ ਨੇ, ਹੁਣ ਇਕੱਲਾ ਸੀਰੀਜ਼ ਯਾਰ ਕਰੋ, ਇਕੱਲੇ ਸੀਰੀਜ਼ 'ਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਲੱਗ ਵੋਲਟੇਜ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਲੱਗ ਵੋਲਟੇਜ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਦੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਉਹ ਵੋਲਟੇਜ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਕੀ ਆ ਬੇਸਿਕਲੀ, ਇਹ ਹੈਗਾ R1, ਇਹ ਕੀ ਆ R2-3। ਟੋਟਲ ਕਰੰਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਪੂਰੇ ਸਰਕਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ I ਕਿੰਨਾ ਗਾ, I ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਗਾ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕੱਢ ਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੋਲਟੇਜ ਕੱਢੂੰਗਾ ਮੈਂ। ਕਿਵੇਂ ਕੱਢੂੰ ਬੇਟਾ? ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੋਲਟੇਜ ਅਕ੍ਰੋਸ ਪਹਿਲਾਂ R1 ਕੱਢ ਰਿਹਾ। ਆਈ ਨੋ ਵੋਲਟੇਜ ਅਕ੍ਰੋਸ R1 V1 ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੱਢਣੀ ਆ ਬੇਟਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ, I1 R1, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। V1 ਬੇਟਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। I1 ਆ ਤਾਂ V ਆ ਨਾ, V1 ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ 70 ਵੋਲਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ V1, V1 ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। I1 ਕਿੰਨਾ? 2 ਐਂਪੀਅਰ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਸਰ I1 2 ਐਂਪੀਅਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ I1 ਹੀ I ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ I1 ਹੀ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ I ਹੈ ਇਹੀ I1 ਆ, ਅਤੇ ਇਹੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਦੋ ਹਿੱਸਿਆਂ 'ਚ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਦੋ ਹਿੱਸਿਆਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹ I2 ਅਤੇ I3 ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਆਹ ਸਰਕਿਟ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਦਾ ਇਕੁਇਵਲੈਂਟ ਸਰਕਿਟ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਨਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ I ਕਰੰਟ ਹੀ ਫਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਕਿਤੋਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ I ਕਰੰਟ ਫਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਵੋਲਟੇਜ ਕੱਢ ਲਾਂਗੇ ਬੇਟਾ, V1 I1 R1 2 ਐਂਪੀਅਰ ਇੰਟੂ R1 ਕਿੰਨੀ ਆ ਬੇਟਾ? 20। ਤਾਂ V1 ਆ ਜੂਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 40 ਵੋਲਟ, V1 ਇਜ਼ 40 ਵੋਲਟ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੋਲਟੇਜ ਹੈ 40 ਵੋਲਟ ਆ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਇਹ ਕੀ ਆ? 40 ਵੋਲਟ। ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੋਲਟੇਜ ਹੋਊਗੀ 15 ਓਹਮ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮਤਲਬ ਇਸ ਦੇ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ 15 ਓਹਮ ਇਹਦਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਆ ਬੇਟਾ, 15 ਓਹਮ ਇਸ ਦਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਆ। ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੰਨੀ ਵੋਲਟੇਜ ਹੋਊ? 70 - 40। 70 - 40 ਕਿਉਂ? 70 ਟੋਟਲ ਸੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੋਲਟੇਜ ਐਡ ਹੁੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਤੇ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਅਪਲਾਈਡ ਵੋਲਟੇਜ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਂਸਰ ਆ ਜੂਗਾ 30 ਵੋਲਟ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ 30 ਵੋਲਟ ਹੈ। ਇਹ ਬੇਟਾ 15 ਓਹਮ ਦੇ ਉੱਤੇ 30 ਵੋਲਟ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆਹ ਸਾਰੇ ਉੱਤੇ 30 ਵੋਲਟ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ 15 ਓਹਮ ਆ ਇਹ ਇਸ ਦਾ ਇਕੁਵਲੈਂਟ ਆ। ਜਿਹੜਾ 15 ਓਹਮ ਲਾਇਆ ਆਪਾਂ ਉਹ ਇਸ ਦਾ ਇਕੁਵਲੈਂਟ ਆ ਨਾ। ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਪੂਰਾ ਸਰਕਿਟ ਆ ਨਾ,
आ सर्किट जिदे विच की आ रहा, जिदे विच आर थ्री ते आर टू आ रहे ने, इन्हां दे उत्ते वोल्टेज किन्नी आ 30 वोल्ट दी, इन्हां उत्ते वोल्टेज किन्नी आ 30 वोल्ट दी है, जिदे विच की आ रहा, जिदे विच आर टू ते आर थ्री आ रहे ने। हुण आपां नूं पता है पैरेलल च ने, ਇਹ ਆਪਸ 'ਚ ਕੀ 'ਚ ਨੇ ਬੇਟਾ ਪੈਰਲਲ 'ਚ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਪਸ 'ਚ ਪੈਰਲਲ 'ਚ ਨੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ ਉੱਤੇ 30 ਵੋਲਟ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ 15 ਓਹਮ ਦੇ ਉੱਤੇ 30 ਵੋਲਟ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਇਕੁਵਲੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ 30 ਵੋਲਟ ਆਊ। ਇਕੁਵਲੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਆਰ ਟੂ ਅਤੇ ਆਰ ਥ੍ਰੀ ਆਰ ਇਨ ਪੈਰਲਲ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆਰ ਟੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ 30 ਵੋਲਟ ਹੈ, ਆਰ ਥ੍ਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਿੰਨੀ 30 ਵੋਲਟ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰ ਵਨ ਦੇ ਉੱਤੇ 40 ਵੋਲਟ ਹੈ, ਆਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਆਂਸਰ ਕੱਢ ਲਿਆ ਪੂਰਾ। वोल्टेज अक्रॉस आर वन 40, आर टू 30, आर थ्री 30, डन। करंट थ्रू आर वन, आर वन दे विचों कितना करंट है, आई जा रहा, मतलब आई वन ही आई है, कट लिया सी आपां, कितना सी बेटा वो 2 एम्पीयर, आ तो चलो इतों 2 एम्पीयर जा रहा, ये तो डन हो गया। इतने आगे हुण करंट की हो गया, डिवाइड हो गया, इतने आगे करंट की हो गया बेटा, डिवाइड हो गया, ये डिवाइड होया हुआ जिहड़ा करंट है, आई टू अलग है, हुण आई थ्री अलग है, हुण आपां आई टू ते आई थ्री कढ़ांगे। आई वन तो आपां नूं पता लग गया सी जिहड़ा टोटल करंट आ, क्योंकि ये फस्ट रजिस्टर सी, इहदे विच्चों ही होके जाना सीगा सारे दा सारा करंट, ठीक है। हुण लाओ इत्थे ओहम्स ला, वी टू इज इक्वल टू आई टू आर टू, करंट थ्रू आर टू कढ रहे आपां। वी टू, वी टू का मतलब की हो गया, आर टू के उत्ते कितनी वोल्टेज आ 30 वोल्ट, 30 इज इक्वल टू आई टू, आपां नूं नहीं पता बेटा, इन टू आर टू कितना बेटा 20, तो इतों आई टू आ गया 3/2 एम्पीयर, ठीक है जी, ये आ गया 3/2 एम्पीयर। नैक्सट करंट थ्रू आर थ्री, ये कढ़ांगे हुण आपां, मतलब वी थ्री इज इक्वल टू आई थ्री आर थ्री। हुण पैरल याद करो बस, वी थ्री किन्ना इहदे उत्ते, ओबियसली जिन्ना वी आर वी टू आ उन्ना ही वी थ्री आ, क्योंकि पैरल च ने, 20 आई थ्री इंटू नहीं 30 सॉरी 30 आई थ्री इंटू 60, आर थ्री 60 है ना, चलो आई थ्री 30/60 इट कम्स टू बी 1/2 एम्पीयर। इहदे विच्चों बेटा 3/2 एम्पीयर निकल रहा, इहदे विच्चों निकल रहा 1/2 एम्पीयर, ऐड करके देखो 2 एम्पीयर बनता गा, ओबियसली बनता 3/2 + 1/2 2, 3 + 1, 4/2 2 एम्पीयर बन गया ना। तो की करना तुसी, इतों जिहड़ा लास्ट सर्किट बनाओगे ना उहदे चों सिर्फ टोटल करंट कढ़ना। हुण मैं तुहानूं इक एनालॉजी दसदा की करना गा, सब तो पहला तो उही तुहाडे दिमाग दे विच जाना चाहीदा कि पहला इक्विवेलेंट रजिस्टेंस कढ़ो, सब तो पहला ऐसे स्ट्रक्चर की इक्विवेलेंट रजिस्टेंस कढ़ो, दूजा टोटल करंट कढ़ो, दूजा टोटल करंट कढ़ो। टोटल करंट तुसीं कित्थों कढ सकदे हो, टोटल करंट तुसीं लास्ट स्ट्रक्चर चों कढ़ोगे, टोटल करंट तुसीं लास्ट चों कढ़ोगे, ठीक है बेटा। उदू बाद की करांगे आपां, उदू बाद आपां जिहड़ा उहने पुछिया हो आर वन आई वन वगैरह वगूरा, ठीक है, आर वन चों कितना करंट, आर टू चों कितना करंट, उह तुसीं कढ़ना, पहलां वोल्टेज कढ़नी आ, तां इदू बाद भी पहलां हरेक रजिस्टर दे अक्रॉस वोल्टेज फाइंड आउट करनी है, उदू बाद तुसीं कितें जाके करंट फाइंड आउट कर सकोगे। तो वोल्टेज अक्रॉस कढ़नी आ जे, तो इहचों कढ़नी, वोल्टेज अक्रॉस सैकेंड स्ट्रक्चर चों कढ़नी आ, सैकेंड स्ट्रक्चर चों कढ़ के जिहड़ा करंट अक्रॉस कढ़ना वह फस्ट स्ट्रक्चर चों आऊगा, ठीक है। तो ज़्यादातर मैं तुहानूं दस दिंदा, चलो एक सुकून की खबर थोड़े लई, इहे जे सर्किट दे विच जिहड़ा बोर्ड है जां दूजे थोड़े कॉम्प्लीकेटड भी आए जिहड़े आपां कल डिस्कस कीते ने, थोड़े ज़्यादा कॉम्प्लीकेटड कीते ना, ट्राइंगल किया आपां, एक आपां उह कीता जिहदे विच आपां 2-2 ओहम्स दीआं रजिस्टर्स स्केयर स्केयर दे विच लाईआं सीगीआं, उहे जे स्ट्रक्चर दे विच बेटा बोर्ड सिर्फ की पुछदा, उदां दे स्ट्रक्चर दे विच बोर्ड सिर्फ इक्विवेलेंट रजिस्टर रजिस्टेंस किन्नी आ, नाल उह की पुछ लैंदा होगा ते टोटल करंट ऑफ द सर्किट किन्ना। उहे जे स्ट्रक्चर दे विच उह इन्ना डीप नहीं जांदा भी मैनूं इहनां उत्ते वोल्टेज दसो,
फलाने फलाने उत्ते, ठीक है, आर थ्री दे आर फोर ते नहीं पुछूगा, वो जस्ट की पुछूगा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितनी आ रही है बेटा, ते नाल की हो रहा थोड़ा, नाल टोटल करंट ऑफ द सर्किट की आ रहा। पर इस तरह के सर्किट के विच सारे क्वेश्चन पूछ सकदा, इन्ना क लेवल हुंदा पेपर का, ठीक है। हुण आपां की करदे आ, हुण आपां थोड़ी एनसीईआरटी दीआं एग्जाम्पल्स देखदे आ। ये मेरे को नहीं फुल हो गया बेटा, इदू उत्ते थोड़ा कोई भी क्वेश्चन नहीं जाता, मैं असाइनमेंट के कुछ क स्ट्रक्चर पा दूंगा, ठीक है। उस स्ट्रक्चर ने उन्हों का जस्ट तुसी की फाइंड आउट करना, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। जे मैं वोल्टेज दिती आ तां नाल तुसी टोटल करंट भी फाइंड आउट कर दिओ, उदू उपर थोड़ा टेंथ क्लास का एक भी लैवल नहीं जाता। तो वो जिहड़े स्ट्रक्चर मैं पाऊँगा वो थोनू प्लस टू के भी कम आउणगे, ठीक है। जे तुसी उन्हां नूं पढ़ना सीख लोगे ना तो तुहाडी प्लस टू के भी कम आउणगे, वो मैं थोनू पा के भेजूंगा। तुसी मेरे तो डाउट लैने ने भी सर ये चीज़ सानू पता नहीं लग रही, इस स्ट्रक्चर के किमें करंट जाऊगा, किनू पैरेलल कहीए किनू सीरीज कहीए, ठीक है। चलो आपां हुण गल करदे आ थोड़े एनसीईआरटी दी, अज ये टॉपिक आप खत्म कर देना। एनसीईआरटी दे विच बेटा थोड़ा पेज नंबर हैगा 215, पेज नंबर 215 दे उत्ते 12.9 एग्जाम्पल है, 12.9 एग्जाम्पल है। तो वह एग्जाम्पल की है, वह स्ट्रक्चर है बेटा, देखो वह इस तरह की है। इतने बैटरी लगी है बेटा जी, इनू उन्हें आर वन कहा है, इनू आर टू कहा है, आर थ्री आर फोर आर फाइव। यह बेटा देखने जी बहुत सिंपल लग रहा, तुहानू पता करंट इचो निकलूगा, इतने आके आई वन हो जूगा, आई टू हो जूगा, मतलब ये पैरेलल च ने, देखने भी लग रहे हैं। यह दोनों पैरेलल च होकर एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बनाएंगे आर वन टू, जिहड़ा कि पैरेलल च होगा, वो ये सीरीज है, जिहड़ा इहदा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बनू वो ये तीन दे पैरेलल रजिस्टर नाल की चा सीरीज है। चलो आप आर वन आर टू आर थ्री की वैल्यू पुट करते हैं, हम उन्हें दिती हुई है जी। आर वन बेटा वो कह रहे अपने 10 ओम, आर टू कह रहे 40, 10 ओम 40 ओम, आर थ्री कह रहा बेटा 30 ओम, ये कह रहा 20 ओम, तो आर फाइव वो कह रहा बेटा जी 60 ओम। हुण की करना तुसी, सिंपल आपां नूं पता लग गया अगे इत्थे आई आ गया, अगेन अगर आई ए आई ए दे विचों दी जाऊगा तो इत्थे आई थ्री आई फोर तो आई फाइव कढ़ूगा, तो अगे जाके दोबारा मिक्स होकर आई बना लूगा। इहदा मतलब की हो गया, इत्थे आई टुटिया एक बार, अगे आई ही गया, इत्थे आई टुटिया तीन बार, इहदा मतलब आ दोनों पैरेलल च ने, आ तिन्ने पैरेलल च ने। बट इन्हों का जिहड़ा रेजिस्टेंस आऊगा जो आप पैरेलल का फार्मूला ला के कढ़ांगे वो आपस च सीरीज च। चलो आप कढ़ते हैं, पहला उन्हें क्वेश्चन की पूछ रहा बेटा, वो जमी सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा है, एंड कहिंदा 12 वोल्ट बैटरी इज अपलाइड, 12 वोल्ट की बैटरी आ क्वेश्चन, वो बड़े सिंपल पूछूगा, वो पूछ रहा कैलकुलेट द टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट, उही इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। सैकंड क्वेश्चन की पूछ रहा कैलकुलेट द टोटल करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट, मतलब उन्हें कुछ नहीं पूछा भी आर वन चो कढ़ो आर टू चो कढ़ो आर थ्री चो कढ़ो, उन्हें जस्ट की पूछा टोटल करंट पूछेगा, ठीक है। जे मैं थोनू कह दा आर वन चो करंट कढ़ो, वो भी तुसी कढ़ सकदे हो पुराना मैथड ला के, आपां एक चो कढ़ के देख लांगे आर वन चो कल्ले चो, पर वो अपने क्वेश्चन का पार्ट नहीं हैगा, एनसीईआरटी सिर्फ आपां नूं इन्ना की पूछ रही है। हाँ जी, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ऑफ दिस 1/R12 लिख लो, ठीक है बेटा, 1/10 प्लस 1/40, 40 एलसीएम आ गया पुत्र जी, 40 एलसीएम आके 4+1 5/40 इज इक्वल टू 1/R12, 1/R12 इज इक्वल टू की आए 5/40, तो R12 की होगा बेटा 40/5 कम्स टू बी 8 ओम। इहदा मतलब जे मैं इन्हां दी जगह ते इस रजिस्टर दी जगह ते 8 ओम दा रजिस्टेंस ला दां
तो कोई फर्क नहीं पैन लग गया बेटा, तो मैं इतने 8 ओम का रजिस्टेंस लाता। ठीक है, इतने सेम बैटरी है 12 वोल्ट। ठीक है, इतने इन्हों दिना मैं कट दिना R1/R345 1/30 + 1/20 + 1/60 LCM बेटा 60 आ गया, 2 + 3 + 1 5/60 ये आ गया 1/R345। तो इतों बेटा मैं R345 कर सकदा 60/5, ये आ गया 12 ओम। तो नीचे मैं जे इतने 12 ओम का रजिस्टर ला दा, कोई फर्क नहीं पैन लग गया। सही गल है ना, ए दा इक्विवेलेंट सर्किट बन गया। हुण आपस में देखो सीरीज हो गए, ए चों भी आई निकल रहा है, आई निकल रहा है, आई निकल रहा है, आई निकल रहा है, आई सेम करंट निकल रहा है, टोटल करंट इज आई। हुण टोटल रजिस्टेंस कितनी बन गई, 12 + 8, क्योंकि वह सीरीज ने आपस, तो R12 + R345 = 8 + 12 comes to be 20 ओम। तो जे मैं ये सारे की जगह पर इको एक रजिस्टर ला दा किन्ने दा 20 ओम दा, तो बैटरी ला दा नाल बेटा किन्ने दी 12 वोल्ट दी, तो ये इक्विवेलेंट बन गया है। हुण आपां टोटल करंट कढ़ना, आपां की कढ़ना टोटल, टोटल करंट की जो लास्ट चो कढ़ी दा हुंदा V=IR ला दो, ये तो ला दो V=IR। V किन्ना बेटा 12, I मैनू पता नहीं, R किन्ना टोटल, R इक्विवेलेंट जिहड़ा सारा टोटल आएगा वो हैगा अपने कोल 20, तो I आ गया 12/20। ठीक है, एक आ गया 6/10 या फिर यू कैन से 3/5। ये टोटल करंट आ गया, टोटल रजिस्टेंस आप पहले ही कर चुके सी 20 ओम। इत्थे तक आप NCERT का जवाब दे चुके हैं, इत्थे तक पुत्र जी आप NCERT का जवाब दे चुके हैं। ठीक है, चलो हुण आपां कोई अटपटा जिहा क्वेश्चन ट्राई करदे हां। आपां कहने हां ए बन गया सी अपना 8 इक्विवेलेंट, ए बन गया सीगा 12 है ना। हाँ, आपां कहने जी सानू नहीं पता वट इज़ द करंट थ्रू R1 चो किन्ना करंट निकलू, जे बाय चांस वो पुछ ले, तो सब तो पहला तुसी की करोगे, सब तो पहला थोनू एदे अक्रॉस वोल्टेज कढ़नी पवेगी, R1 के क्रॉस वोल्टेज कढ़नी पऊ, सेम वोल्टेज R2 के क्रॉस हो, कितों कढ़ोगे, मैं तुहानू कहा सी ना सैकेंड स्ट्रक्चर चो कढ़नी है वो चीज़, आ सैकेंड स्ट्रक्चर चो कढ़ांगे इत्थे वोल्टेज, सैकेंड स्ट्रक्चर के विचों करंट थोनू पता किन्ना निकल रहा है बेटा 3/5 एम्पीयर, 3/5 एम्पीयर सैकेंड स्ट्रक्चर चो, 8 ओम के 3/5 एम्पीयर निकल रहा है, वोल्टेज कढ़ लोंगे 8 ओम के, मतलब ये मैं कढ़ रहा बेसिकली V1 इत्थे सी 8 ओम, किन्ना करंट निकलिया सी 3/5 एम्पीयर, तो इत्थे V1 किन्नी आ गई 24/5 वोल्ट, इहदे उत्ते इन्नी वोल्टेज आ गई, इहदे उत्ते वोल्टेज आ गई, इहदे उत्ते आ गई 24/5 वोल्ट। हुण मैं करंट कढ़णा गा R1 चों, वोल्टेज किन्नी R1 दे उत्ते 10 ओम, सॉरी वोल्टेज कितनी है बेटा 24/5 वोल्ट, रेजिस्टेंस कितनी है R1 दी 10 ओम, आई कट लो इधे कल्ले चो आई निकले हो, I1 निकले होगा, हुण I1 कटना तो वह आजू V1 = I1 R1, इतने V1 कितना, V1 है अपने को 24/5 वोल्ट, I1 मैं पता नहीं बेटा, R1 पता 10 ओम, चलो 24/50 I1 कट के देख लो 24/25 12/25 एम्पीयर R1 चो आया है। जे मैं कहा R2 चो करंट कटो, टोटल करंट कितना सी 3/5 एम्पीयर, उदे विच्चों आ माइनस कर दो, इस दे विच्चों जिहड़ा 3/5 एम्पीयर सीगा
क्योंकि करंट डिवाइड होया ना आई वन ते आई टू, टोटल करंट तो आई ही सी, ये आई वन आई टू च डिवाइड होएगा। ये मैं तुहानू एक्सटेंड करता थोड़ा जिहा यार कि अपना क्वेश्चन उत्थे ही सॉल्व हो चुका सी पूरा। ठीक है, नैक्सट आपां क्वेश्चन देखते हैं बेटा। बड़े सिंपल क्वेश्चन ने, एक्सरसाइज के क्वेश्चन बहुत सिंपल ने, आपां सारे कवर कर चुके हैं, तो मैं एक बार रीड कर दिंदा, तुहानू सारे आउंदे ही होणगे। कहिंदे जज दा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस व्हेन द फॉलोइंग आर कनैक्टड इन पैरेलल, पैरेलल च कनैक्ट किए होने, कहिंदा कि 1 ohm एंड 10 raised to the power 6 ohm, 1 ohm ते 10 raised to the power 6 ohm आ जिहड़ा ओह किहदे विच कनैक्ट किया होया पुत्तर जी, पैरेलल दे विच। थोनू की लगता रेजिस्टेंस 1 तो ज़्यादा आऊ या घट आऊगी? ये मैं थोनू दस्या होया पैरेलल दे विच घट तो घट रेजिस्टेंस तो भी रेजिस्टेंस जिहड़ी इक्विवेलेंट आउंदी आ ओह घट आउंदी हुंदी आ। ये 1 ohm आ, ये 10 raised to the power 6 ohm आ, कढ़ीए किन्ना आऊगा 1/R इज इक्वल टू 1/1 प्लस 1/10 raised to the power 6। एलसीएम की आ गया बेटा 10 raised to the power 6, 10 raised to the power 6 प्लस 1। ठीक है जी, ये आ गया सारे दे विच प्लस 1 करके 10 raised to the power 6 की आ, मतलब इन्हां 6 जीरोस 1 2 3 4 5 6 प्लस 1 बाय 1 2 3 4 5 6 इक्वल टू 1 1 2 3 4 5 1 by 1 2 3 4 5 6। ये तो 1/R आ, आर की आऊगा लो इन्ने ओम आ गया। इनू कैलकुलेट कर लियो कैलकुलेटर नाल, थोड़ा आंसर 0 point तो भी बहुत घट जाऊगा। ठीक है जी, 0 point तो भी घट जाऊगा थोड़ा आंसर। ठीक है, तो बहुत घट गया। नैक्सट वो की कह रहे हैं 1 ohm एंड 10 raised to the power 3 ohm एंड 10 raised to the power 6 ohm, 1 ohm 10 raised to the power 3 ohm एंड 1 raised to the power 6 ohm, ये 3 कनैक्टड ने, ये भी तुसी कैलकुलेट कर लियो। नैक्सट बेटा की कह रहे हैं क्वेश्चन दे विच, कहिंदा एन इलैक्ट्रिक लैंप ऑफ 100 ohm, अ टोस्टर ऑफ रेजिस्टेंस 50 ohm एंड अ वाटर फिल्टर ऑफ रेजिस्टेंस 500 ohm आर कनैक्टड इन पैरल विद 220 volt सोर्स। पैरल डायग्राम सिंपल बनूगी, डायग्राम तुसी कोई हीटर रूटर नहीं बनाना, क्योंकि उन्हें रेजिस्टेंस दिती आ तो सिंपल बनानी आ, पहला रजिस्टर, दूजा रजिस्टर, तीजा रजिस्टर, बेटा वोल्टेज की कह रहा है 220 volt। पहला रजिस्टर किन्ना गा, पॉजिटिव नैगेटिव, पहला रजिस्टर है पुत्र जी अपने को 100, दूजा 50, तीजा 500, 100 50 500। ठीक है जी, वट इज द रजिस्टेंस ऑफ द इलैक्ट्रिक आयरन कनैक्टेड टू द सेम सोर्स दैट टेक्स एज मच एज करंट एज ऑल द 3 अपलाइंसिस। पहला तो की करना, इन चो सारे चो टोटल करंट कढ लेना। उन्हें ना एक होर नाल क्वेश्चन पूछ लिया, कहना जे आपां एक इलैक्ट्रिक आयरन कनैक्ट कर दिए जिहड़ी उन्ना ही करंट लैंदी आ जिन्ना करंट ये सारे कट्ठे लेंदे ने मिलके। कहिंदा वट इज़ द रजिस्टेंस ऑफ द इलैक्ट्रिक आयरन कनैक्टेड टू द सेम सोर्स दैट टेक्स एज मच एज करंट एज 3 अपलाइंसिस एंड वट इज़ द करंट थ्रू इट। ठीक है, इहदा मतलब की आ, पहलां तां आपां इहदी इक्विवेलेंट रजिस्टेंस कढ लांगे, इक्विवेलेंट रजिस्टेंस कढ़न तो बाद आपां इहदा टोटल करंट कढ लांगे, टोटल करंट कढ लोगे बहुत ईजी हैगा, वी इज इक्वल टू आई आर ला के। हुण ओह कहिंदा जिहड़ा ओह टोटल करंट है ਉਹ ਇੱਕ ਆਇਰਨ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੀ ਆ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇਕੁਇਵਲੈਂਟ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਕੱਢਦੇ ਆ ਬੇਟਾ, 1/100 ਪਲੱਸ 1/50 ਪਲੱਸ 1/500, 500 ਐਲਸੀਐਮ ਆ ਗਿਆ ਬੇਟਾ, ਇਹ 1/R ਹੈ, 505 ਪਲੱਸ 10 ਪਲੱਸ 1। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 16/500 ਓਹਮ। ठीक है, आर आ गया अपने को 500/16, इनू इदा ही रख लो, पॉइंटा पुइंटा च जाए होना। ठीक है, कट्टो भी ना कोई इशू नहीं गा। उस बारे की कह रहा, कहना ये हूँ टोटल करंट कटो, ये की क्ढना आप टोटल करंट, तो वी इज इक्वल टू आई आर, वी कि 220 volt, आई मैनू बेटा पता नहीं, आर मैनू पता, 500/16 आई कट लो, 220 इंटू 16/500 कैंसल। ठीक है, इतने कर दो थोड़ा जहा, 16 8
22 इंटू 8 बाय 25 एम्पीयर ना करो सॉल्व इन्ना करंट आ बेटा जेड़ा कोई इलैक्ट्रिक आयरन की कर रही है उदे विच्चों निकल रहा है सेम सोर्स नाल ला के कहिंदा मच उदुआ कहिंदा व्हाट इज द रेजिस्टेंस ऑफ एन इलैक्ट्रिक आयरन कनैक्टेड टू द सेम सोर्स दैट टेक्स एज मच एज करंट एज ऑल द थ्री अपलाइंसिस एंड व्हाट इज करंट थ्रू इट हुण इन्ना करंट है इहदे विच्चों निकल रहा है ठीक है ए सोर्स नाल इन्ना करंट किसी इलैक्ट्रिक आयरन का ओबवियसली की आ उहदी रेजिस्टेंस इन्नी ही होगी जमी सौखा सीगा उहदी रेजिस्टेंस इन्नी हो तां ही इस सोर्स तो इन्ना करंट निकलूगा इहदा मतलब उहदी रेजिस्टेंस भी सेम सी जस्ट थोनू की करन लई जस्ट थोनू एक उलझाउण लई उहने इह गल कहती ठीक है स्टेटमेंट समझण दी कोशिश करो कुछ नहीं उहने उलझाया होया एक लाइन लिख के विच उलझा के पिछों ने चीज़ा उही पुछियां ने टोटल करंट किन्ना पास आउट हो रहा तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस किन्नी है ठीक है जी नैक्सट वो की कह रहा है वट आर द एडवांटेजेस ऑफ कनैक्टिंग इलैक्ट्रीकल डिवाइसिज इन पैरल विद बैटरी इंस्टैड ऑफ कनैक्टिंग दैम इन सीरीज ये बेटा मैं तुम्हें नोट्स प्रोवाइड कर चुके हैं ये आप पढ़ भी लिया नैक्सट वो की कह रहा है बेटा हाउ कैन थ्री रजिस्टर ऑफ रजिस्टेंस 2 ohm, 3 ohm एंड 6 ohm आर कनैक्टेड टू गिव अ टोटल रजिस्टेंस ऑफ 4 ohm एंड 1 ohm वो कहता 3 रजिस्टर ने अपने को 3 रजिस्टर ने किड़े-किड़े रजिस्टर ने एक हैगा 2 ohm एक हैगा 3 ohm एक हैगा 6 ohm कहिंदा इन्हां नूं किवें आपां कनैक्ट करिए उहनूं कनैक्शन नहीं पता लग रहा कहिंदा पहली बार तां इन्हां दा जिहड़ा रिजल्टेंट आवे उह आवे 4 ohm दूसरी बार इन्हां दा जिहड़ा रिजल्टेंट आवे उह आवे 1 ohm हाँ जी बेटा तां इत्थे हिट एंड ट्राई लावांगे ओबवियसली सीरीज तां आपां कर नहीं सकदे सीरीज की होजूगा 2+3+6 होजू सिंपल तो अपने को दो होर स्ट्रक्चर ने बस एक पैरल है पैरल चला के देख लें आप सारे 2, 3, 6 इन्हों का इक्विवेलेंट कढ़ियो कि आऊगा इन्हों का आऊगा 1/2 + 1/3 + 1/6 6 LCM आजू बेटा 3+2+1 6/6 विच इज 1/R सीगा तो आर भी 6/6 ही रहूगा कट आउट होकर 1 ohm आ गया आ गया ठीक है जी सैकेंड वो कह रहा 4 ohm 4 ohm के उत्ते अपने को स्ट्रक्चर बन सकता अपने को एक होर स्ट्रक्चर है जिहड़ा मैं तुहानूं कहा NCERT ज़्यादातर पुछदी है वो कि पुछदी हुंदी आ इस तरह का यह हिट एंड ट्राई ला पुत्र ला लो इत्थे 2 इत्थे 3 इत्थे 6 इन्हां दोनों का करके की आंसर आऊगा 1/3 + 1/6 कम्स टू बी 6 LCM आ गया पुत्र जी 1/R है ये दो का ठीक है 1/3 / 1/6 आ गया 2+1 3/6 आया 1/R इट इंप्लाइज आर इज इक्वल टू 6/3 मतलब 2 इन्हों का आपस करके बेटा कि आया 2 ohm ये नाले पे सीरीज ने गए ये 2 ohm + 2 ohm कि आ गया 4 ohm ठीक है चलो ये भी हो गया ये हिट एंड ट्रायल होंगे तो ज़्यादातर आंसर इस तरह का ही आना होंगे ठीक है क्योंकि तुम ज़्यादा स्ट्रक्चर किए ही नहीं है तुम स्ट्रक्चर ही 3 किए सीरीज पैरल तो आ ठीक है बेटा जदों बहुत घट जे रेजिस्टेंस उदों सीधा ही गल हुंदी आ भी पैरल चलाया होया जदों बहुत ज़्यादा वध जे रेजिस्टेंस उदों पता लग जांदा भी सीरीज चलाया होया जदों विच विचाले इंटरमीडिएट रेजिस्टेंस आ जाए बेटा उदों आपां नूं थोड़ा ट्राई करना पैंदा भी इस तरह का स्ट्रक्चर हो सकता ठीक है इस तरह का स्ट्रक्चर हो सकता नैक्सट हैगा बेटा वट इज़ द हाईएसट द लोएसट रेजिस्टेंस दैट कैन बी सिक्योर्ड बाय कॉम्बीनेशन ऑफ 4 coils 4 ohm, 8 ohm, 12 ohm, 24 ohm कहना हाईएसट रेजिस्टेंस की बनूगी लोएसट रेजिस्टेंस की बनूगी जदों आपां 4 रेजिस्टेंस नूं जोड़ दांगे हाईएसट रेजिस्टेंस कदों बनू जदों चारे सीरीज च होणगीआं लोएसट रेजिस्टेंस कदों बनू जदों चारे पैरल च होणगीआं इह तुसीं आप कढ़णा बेटा ठीक है तां बेटा अपने जिहड़े नुमैरिकल सी सीरीज ते पैरल दे ते सारा कुछ सीरीज ते पैरल दा 10th level तक दा इत्थे तक कवर हो चुका ठीक है जी तां नैक्सट आपां शुरू करांगे हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलैक्ट्रिक करंट वह भी अपना तुसीं ला के चलो भी 3-4 दिनों का टॉपिक है उस तो बाद अपना चैप्टर खत्म हो जू दिस वॉज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द लेंथीएसट चैप्टर ऑफ द 10th class 10वीं क्लास का सब तो लेंथी चैप्टर यही सीगा तो आप कंप्लीट कर जा रहे हैं
थोड़ा हौसला रखो, बस थोड़े जे होर दिन आप सफ़र करना गा। उस बाद जिन्हें भी चैप्टर ने बेटा वो बहुत ईजी ने, सब तो टफेस्ट सब तो लेंदीएसट सी। ठीक है जी, थैंक यू फॉर योर टाइम, दैट्स ऑल फॉर टूडे।